अब आज मेडल फेंकने गई थी, मेडल मतलब डालने के लिए गई थी। फिर गंगा जी में, अब गंगा जी के बजाय टिकैत को दे दी। चुनाव तो होना ही है, चुनाव का ड्यू है, चुनाव का ड्यू है, चुनाव तो होना ही है। लेकिन जो आरोप लगा रहे लगातार डिससेटिस्फैक्शन दिखा रहे हैं, जांच जो है वो सही दिशा में आगे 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 देखिए होता है क्या। जांच तो करने दीजिए, जांच तो होने दीजिए ना। अब तो हमारे हाथ में खेल है नहीं, अब तो दिल्ली पुलिस के हाथ में है। जांच होने दीजिए। तो ये क्यों कर रहे हैं खिलाड़ी? आपको लगता है कि ये इसका उत्तर वही बता सकते हैं। क्योंकि वो कह रहे हैं कि उन्हें भरोसा नहीं, और आज बैठ के रोई है रिनेश फोगाट और साक्षी मलिक। तो अब इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? इसके लिए तो नहीं, इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? देखिए, उन्हीं के निवेदन पर FIR हुआ है, जांच चल रही है। अब उसमें हम उनकी क्या मदद कर सकते हैं? अब आज मेडल फेंकने गई थी, मेडल मतलब डालने के लिए गई थी। फिर गंगा जी में, अब गंगा जी के बजाय टिकैत को दे दी। तो ये उनका स्टैंड, हम क्या कर सकते हैं? नरेश टिकैत सीधे तौर पे कह रहे हैं। वो हमारा नहीं, बस हमारा एक जो कह दिया कह दिया। आप अड़ेगे अपने स्टैंड? अरे किस चीज पर स्टैंड मेरा? आपने कहा है कि आप इस्तीफा ऐसे नहीं देंगे। आप क्या? जब तक पूरी अरे हमारा तो कार्यकाल पूरा हो गया ना, हमारा तो कार्यकाल पूरा हो गया। तो गिरफ्तारी पर बात आ गई ना कि आपकी गिरफ्तारी होगी। तो गिरफ्तारी अगर गलत पाया जाऊंगा, गिरफ्तारी हो जाएगी, क्या दिक्कत है?